इसको घुमा दूं? ये देखो घूमने लगी, ये देखो। रोक दूं? ये देखो घूम रही है, देखो कितनी अच्छी लग रही है। ये देखो गाड़ी खड़ी हुई है, ये बाबू बैठा हुआ है, इसके बहुत सारे टॉय हैं इनमें। ये देखो ये बस खड़ी हुई है, बस। ये देखो ये बाइक है येलो कलर की, ग्रीन कलर की। ये देखो कार है, ये फिर एक बाइक है ग्रीन कलर की। कटर की फोटो तो बनाओगे? अच्छा ये शॉर्पनर है, कटर है। ये छोटी सी बॉल पड़ी हुई है, ये गुड्डा खड़ा हुआ है। तुम इस गाड़ी पे बैठ जाओगी? हाँ? बैठ के दिखाओ, बैठो। आप इधर घूमो, इधर घूमो, मेरे साइड घूमो, इधर आओ, इधर आओ। वो तो गाड़ी लेके भाग गई लड़की। ये देखो एरोप्लेन है, अभी ये उड़ेगा, एरोप्लेन उड़ेगा। ये देखो गाड़ियों की तो लाइन लगी हुई है। ये देखो यहाँ से गाड़ी है, देखो जाम लगा हुआ है। ये देखो जाम, ये यहाँ पर ये गुड्डा बैठा हुआ है, ये गाड़ी को जाने नहीं दे रहा है। कितना जाम लगा रखा है, ये देखो कितना। गिनो 1 2 3 4 5 6 एरोप्लेन, 7 एक ये बड़ी गाड़ी 8। ये तुम क्या कर रहे हो? गाड़ियों को पास करा रहे हो? नहीं, इसको हम जाने दे रहे। ये ऑफिस जा रही है, ऑफिस। ऑफिस जा रही है? हाँ। चलो ठीक है, तो जाने दो, ऑफिस में जाने दो। और कोई गाड़ी खराब है तो उसको ठीक करवा देना। कौन सी गाड़ी खराब है? ये ना, ये खराब नहीं है। ये खराब नहीं है? नहीं है। ये तो एरोप्लेन तो देखो उलट गया है, ये पलट गया है। ये इसको ठीक करवाना पड़ेगा। इसको ठीक करवाओ, इसको गैरेज में ले जाओ, इसको ठीक करो। ठीक कर रही हो? ये आपका ग्रीन कलर। अच्छा ग्रीन कलर का है, ठीक करो, इससे ठीक होता है। इसके पहिया से खड़ी हूँ। अब ये कितनी देर में उड़ेगा? इतनी देर में उड़ेगा। ये ठीक हो जाएगा तब उड़ेगा। हाँ। तो इसको यहाँ रखो, इसको उड़ने लगा। अच्छा उड़ी उड़ी। अब इसको नीचे कैसे उतरेगा? उतर गया? इसकी मम्मा भी आई है। अच्छा ये दोनों, इनका घर का बनाना पड़ेगा। इसका घर बनाना पड़ेगा। हाँ। इसका घर बनाओ, तब तक हम ये तुम्हारी ये चक्री घुमा दूं। हाँ। घुमा दूं? मेरी हेल्प करो। आपकी हेल्प करूं? बताओ बेटा क्या हेल्प करें हम, बोलो। ये मेरा घर बना दो। घर बनाऊं? ये देखो ये ए है, ए इस पे रख के इसको घुमा दूं। ये देखो घूम रहा है, ये तो इसको उठा लो, फिर इसको घुमाता हूँ। ये देखो घूम रहा है। ये तुम्हारा घर गिर गया। ये तो तुम्हारे पास बहुत सारे हैं। ये देखो ये तुम्हारी गाड़ियाँ पलटी हुई हैं। ये देखो गाड़ियाँ पलटी हुई हैं। रुको, मैं इनको गुड्डे मेरे जाने नहीं दे रहा मेरी गाड़ी को। हाँ ये गुड्डा जाने नहीं दे रहा, इसको क्या कर रही हूँ? देखो मैंने इसको गाड़ी पे बिठा दिया। गाड़ी पे बैठा दिया? गाड़ी ये लेके ना चला जाए कहीं, ये तो हाँ। गाड़ी लेके जा सकता है वो तो। तू कहाँ जा रहे? अभी स्टार्ट कर देगा मेरे पापा की गाड़ी। यहाँ गाड़ी बैठते हैं। स्टार्ट कर देगा, इसको ही रखो। हाँ सारी गाड़ियाँ ठीक होने के लिए गई हैं। एरोप्लेन को भी तो ठीक करवाओ। ये देखो एरोप्लेन। ये इसको दूर कर दो, मैं गाड़ी को स्टार्ट करूँ। इन गाड़ी मट्टी में कर दिए। सारी गाड़ी लाइन बाई लाइन लगाओ, सारी गाड़ी लाइन बाई लाइन लगाओ। गाड़ी साफ कर रही हो? हाँ। तब गाड़ी लाइन बाई लाइन लगाओ तो गाड़ियों को काउंट करेंगे कितनी हैं गाड़ियाँ। 1 2 3 4 5 6 7 और वो 2 वो पड़ी, वो देखो 2 पड़ी। 4 5 हो गई, 2 हो गई।
कितनी हो गई? अब तुम दोबारा फिर गिनो इनको कितनी हो गई। देखो 1 1 2 3 4 तीन। 5 6 7। ये तो ऐसे ऐसे खड़ी करो इनको, खड़ा करो तब। एक के ऊपर एक क्यों रख रही हो? वो तो टूट जाएंगी गाड़ियाँ तुम्हारी, सारी गाड़ी टूट जाएंगी। ये बस को भी सीधा करो, बस पलट गई। ये गाड़ी चलेगी चलेगी चलेगी, ये देखो चलेगी। इनका हम साफ कर रहे हैं, साफ। ये चलेगी, ये भी चलेगी, ये भी गाड़ी सही है। देखो वहाँ पहुँची चल के। साफ कर लेती ये हूँ। चलेगी, साफ कर लूंगी। और ये नहीं चल रही है। हाँ वो भी साफ। लो आपकी गाड़ी साफ हो गई। गाड़ी साफ हो गई। और देखो। इनकी बारी है। ये आपकी ये एक और गाड़ी साफ हो गई। चल मेरी गाड़ी, छुप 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 छुप। आपकी एक और गाड़ी साफ हो गई। अच्छा ये दोनों गाड़ी साफ हो गई है। वाह। वो आपकी गाड़ी गंदी हो गई। गंदी हो गई, फिर साफ करो इसको।